स्काई में कभी प्लेन्स के पीछे छूटते हुए वाइट ट्रेल्स देखे हैं? ये आखिर होता क्या है? क्या ये पोल्यूशन होता है या कुछ और? लेट्स ब्रेक इट डाउन। जब प्लेन हाई एल्टीट्यूड पर फ्लाई करता है, लगभग 30,000 फीट पर, तो वहाँ टेम्परेचर सुपर लो होता है और एयर भी बहुत थिन होती है। प्लेन के इंजन्स जब फ्यूल बर्न करते हैं तो वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है। अब जब ये हॉट गैसेस एक्सट्रीम कोल्ड एयर से मिलती हैं तो वाटर वेपर तुरंत कंडेंस होकर छोटे आइस क्रिस्टल में बदल जाते हैं। यही है वो वाइट ट्रेल्स जिन्हें हम कॉन्ट्रेल्स बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म ऑफ कंडेंसेशन ट्रेल्स। और हाँ, कॉन्ट्रेल्स के पैटर्न्स वेदर कंडीशन पर डिपेंड करते हैं। कुछ जल्दी डिसअपियर हो जाते हैं और कुछ काफी देर तक स्काई में रहते हैं। सो नेक्स्ट टाइम जब आप स्काई में व्हाइट लाइंस देखें, समझ जाना यह सिर्फ साइंस का एक कूल इफेक्ट है